से आर्मी नहीं बल्कि ये मगरमच्छ हमारे देश की रक्षा करेंगे। सुनकर दिमाग हिल गया ना, लेकिन ये बिल्कुल सच है। देखो, इंडिया और बांग्लादेश का बॉर्डर 4000 किलोमीटर से भी ज्यादा लंबा है। इसमें से लगभग 175 किलोमीटर का हिस्सा नदियों और दलदल वाला है, जहां तार लगाना नामुमकिन है। और यहीं से 50 सालों से बांग्लादेशी और स्मगलर सबसे ज्यादा घुसपैठ करते हैं। लेकिन अब घुसपैठियों के रास्ते बंद करने के लिए बीएसएफ ने एक खतरनाक प्लान बनाया है। इन्हीं दलदली इलाकों में अब सीधे जहरीले सांप और खूंखार मगरमच्छ छोड़े जाएंगे, ताकि जो भी घुसने की कोशिश करे उसका काम वहीं तमाम हो जाए। अब आप बताइए, ये प्लान बीएसएफ को लागू करना चाहिए या फिर नहीं?